भाईजान आज का प्लान ये है भाईजान, इतनी देर बाद ब्लॉग बना रहे हैं। इधर बोनफायर है, बोनफायर का इवेंट इन्वाइट करना है। आप अपने दोस्तों से मिलाते हैं। चलो लान मिल गया। अस्सलाम वालेकुम। लान कैसा है? ठीक। टाइप सी किससे मंगवाना है? ये जान के घर से आएगा फ़ोन ने दोस्तों से मिलाता हूँ। ये देखो इस्माइल, ये उमर है भाई। भाईजान आते आते जो है ना और स्टूडेंट्स भी आने लगते हैं। ये एक और है हमारी क्लास में, प्री-9 का बच्चा है। और भाई कैसे हो? ठीक है। अब स्टूडेंट्स आना शुरू हो गए हैं भाईजान। गेट खुल गया फाइनली। फुल अंधेरा हुआ है इस वक्त इधर है। मोबाइल की टॉर्च भी काम नहीं कर रही इतना। जो है ना बोनफायर का सामान वगैरह आ गया, वो देखें भाई। चेयर पकड़ो, चेयर पकड़ो, चेयर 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 चेयर। भाईजान आग लगना शुरू हो गई है, लाला उठ गई है हल्की हल्की जो है ना। तो भाईजान अभी इधर खड़े हैं, टिक्के वगैरह बन रहे हैं। ये जा रहे हैं। ओ हो भाईजान गरम गरम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है आप सबका? वेलकम बैक विद अनदर व्लॉग। अगर अभी तक तुम लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो भाईजान आज का प्लान ये है भाईजान, इतनी देर बाद व्लॉग बना रहे हैं। सच्ची इंट्रो भी नहीं हो रहा था यार, मोबाइल पकड़ना भूल गए हैं। ये देखो अभी भी ऐसे मोबाइल वगैरह पकड़ रहे हैं। तो आज का प्लान ये है कि आज मैं फिर मौजूद हूँ अकेडमी में। इधर बोनफायर है, बोनफायर का इवेंट इन्वाइट करना है। आप अपने दोस्तों से मिलाते हैं। चलो लान मिल गया। अस्सलाम वालेकुम। लान कैसा है? ठीक। यार क्या प्लान है फिर? आग वगैरह जला लिया ना? जी जला। चलो आग वगैरह दिखाते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम बड़ी साहब, कैसे हैं? करवा दो यार। करवाते हैं यार। टाइप सी किससे मंगवाना है? ये जान के घर से आएगा। फ़ोन कर रहा हूँ। फोन किया करे। हाँ भाई जी को फोन चुक लिया करो, चंगे टाइम से फोन चुक लिया करो। अब लैके तू अब यार बना ला हूँ। अपने दोस्तों से मिलाता हूँ। ये देखो इस्माइल, ये उमर है भाई। ये अहमद भाई है। ये चल बेच रहा है मेरे साथ। शाउट आउट भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। खत्म हो जाएगा। जी जी जी, मैं इनके चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोगों ने जाकर देख लेना। आओ शाउट आउट दिलाता हूँ। ये साथ भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब जी, कैसे हैं? यूसुफ भाई हैं। हाँ साहब हैं। ठीक ठाक भाईजान। आते आते जो है ना और स्टूडेंट्स भी आने लगते हैं। ये एक और है हमारी क्लास में, प्री-9 का बच्चा है। और भाई कैसे हो? ठीक है। अब स्टूडेंट्स आना शुरू हो गए हैं भाईजान। गेट खुल गया फाइनली। भाई सारे शाउट आउट मांगने लग पड़े हैं, देखते हैं सबको भी मिलती है। तो भाई यहाँ पे थोड़े स्टूडेंट्स भी हैं, कह रहे हैं मैं शॉर्ट आउट दे दो। ये भाई का चैनल है, सारे देख लें। एक्स्ट्रा ब्रदर्स के नाम से चैनल है भाई के। जल्दी जल्दी से सारे जाके फॉलोअर्स कर दो। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, लाइक सब्सक्राइब करके वाले हैं भाईजान। ये भाई है, इसका चैनल है। भाई ने स्टार्ट किया कितनी देर हुई है? आज 2 मिनट पहले भाई ने अभी जो है ना चैनल बनाया है। जल्दी जल्दी से जाके सारी ऑनजेट आदमी सब्सक्राइब कर लें। फुल अंधेरा हुआ है इस वक्त इधर है। मोबाइल की टॉर्च भी काम नहीं कर रही इतना। जो है ना बोनफायर का सामान वगैरह आ गया, वो देखें आग वगैरह जल गई है। बाकी भाईजान देखो क्या होता है। देखो मेरा कैमरा भी भाई इतना अंधेरा है कि भाई कैमरा भी फीका पड़ गया। ये अब्दुल्ला भाई हैं हमारे। और अब्दुल्ला भाई कैसे हो? ठीक हो। अब्दुल्ला भाई के ऊपर कैमरा जो है ना फोकस ही नहीं कर रहा है। फोकस हो गया भाई, फोकस हो गया। वगैरह लग चुकी है। जो है ना उधर फिलहाल हमें कमरे में भेज दिया, वहाँ जाते हैं। ये फ़िलहाल जो है ना हमारी बोनफायर के लिए जो है ना आग वगैरह जलने लगी है। लाला आग लगा रहा है, इसके बाद हम गिद्ध बैठ के जो है ना आग सेकेंगे। ये मेरे ख्याल में भाईजान कोले वगैरह जो है ना इसको कर रहे हैं, पता नहीं क्या धुआं निकल रहा है इस पतीले से। चलो यार आगे को चलते हैं, बैठने लगे हैं अभी फ़िलहाल हम। अपनी कुर्सियाँ पकड़ो यार। क्लास में दिल्ली ले जाइए। जगह भाई चेयर पकड़ो, चेयर पकड़ो, चेयर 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 चेयर। जल्दी जल्दी अपने अभी से जगह बना लें भाई। ये हम भी बैठ गए हैं, सारे बैठ गए हम लोग यार। इधर ना करिए, हुनैन को ब्लड कर देना। हुनैन नहीं बनवा रहा। ठीक है हुनैन की वजह ब्लड कर देगा। मैं टेंशन ना ले, तेरा फेस ब्लड हो जाएगा। कैमरा मारे ये मारे आप। भाईजान आग लगना शुरू हो गई है, लाला उठ गई है हल्की हल्की जो है ना। आग लगने लगती है। नहीं वो देखें भाईजान अजीज साहब, ये देखें आप बस।
भैया 1.5 घंटे से बैठे हुए हैं, आग ही नहीं चल रही है भैया, आग जल ही नहीं रही है। देखो अंदर अंदर लकड़ियों की आग लगी हुई है, बाहर नहीं लगी। 2 मिनट बाद बुझ जाती है, 2 मिनट बाद जाती है। सारे ये देखो राउंड में बैठे हुए हैं, ये सारे हमारे मेरे दोस्त। ये अजान भाई बैठे हुए हैं पीछे, सारे बैठे हुए हैं। Pupa Machis fra Kamal, अगर आपको भी आग लगवानी हो तो पुप्पा को बुलाएं। सुनाएंगे तुम्हें जो वो चले थे मेरे साथ लोग। तुझे यारों में क्या भाई मिले, भाई मिले जिनके दिलों में सफाई मिले। ना ही मिले तुझे सांप तेरे रास्ते में, तुझे जब भी मिले भाई बस दुआ ही मिले। यार इधर भी लगाना, इधर उतने करीब है, उस पे भी फेंक। खुद ही आग पकड़ लेगा वहाँ। यार इधर भी फेंकना। यार इधर भी डाल। तेरे हाथ में आग लग जानी है पागल। उसके हाथ सारे पेट्रोल से बड़े हैं। पेट्रोल नहीं, ये पानी से धो के हैं। यार इधर गिरा थोड़ा सा पेट्रोल। अब्दुल्ला इधर गिरा पेट्रोल। आग पकड़ा इधर थोड़ी सी। डब्बे में करके ऐसे डालना। हाँ जी आप बोलो। भैया ना आग लग रही है। कैसे हैं? ये हमारे साथ हैं। और सर आज बड़ी लेट है, क्या हुआ? मैं काम गया हुआ था। सर इस कह रहे थे, मैं जो है ना सर से मेरी बात कराना, मैं बच्चों अरे हुई थी बात उनसे, कह रहे थे मैं थोड़ा बिजी हूँ, उनके ना सिस्टर की शादी है। वो तो घर बैठे हैं। सिस्टर की शादी है तो घर नहीं है। वो कह रहे थे मैं कोशिश करूँगा। नहीं लग रही है आग, बड़ी मुश्किल से लग रही है। देखो अंदर अंदर आग लगी है, लकड़ियाँ इतनी मोटी ले हैं, आग ही नहीं लग रही है। वो सारे खड़े हैं लोग। पुप्पा माचिस का कमाल, अगर आपको भी आग लगानी है पुप्पा से रब्ता। सूखी को ही तो आग लगनी है। लेकिन इधर साइड पे रहने थोड़ी सेक पेगा लकड़ी। ज़्यादा लकड़ी में है, गीली लकड़ी में है, ज़्यादा लकड़ी में साथ में फोन के लाग देता है, साथ में फोन के लाग देता है। जा तेरे लिए 2 चिट चाहिए, साथ उधर आ जा। भैया कैमरा तो लेट ऑन किया तो जगह डाला और ऐसे फ्लेम काम करो। बड़ी मुश्किल है, आगे नहीं लग रही तो भाईजान बड़ी वो बड़े सर बैठे हैं, पुराने सर वाले सर। आप वीडियो ब्लॉग सर आमिर सर हेलो कर दें। हेलो कर दे सर से कर। सर कह रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें। सच है सर कह रहे हैं, सर कह रहे हैं सब। तो भाईजान अभी इधर खड़े हैं, टिक्के वगैरह बन रहे हैं। ये देखें भाईजान, ये हमारे टीचर्स वगैरह सारे खड़े हुए हैं। वो ये सर माजिद हैं, वो सर वकास हैं, वो सर इब्राहिम हैं। तो भाईजान जो है ना बस टिक्के वगैरह बनते हैं यहाँ पे। टिक्के भाईजान बना रहे हैं और इस पतीले में भाईजान डाल रहे हैं। अब डलेंगे और फिर दिखाएं भाई हमें खोल के दिखा रहे हैं। ओ हो भाईजान गरम गरम धुआं निकल रहा है और बहुत ही मज़े का जो है ना टेस्ट है। खा के बताऊंगा कैसा टेस्ट है। खा के भाईजान को पॉइंट्स तो मिलने चाहिए ना, पॉइंट्स देंगे इंशाल्लाह पता चलेगा भाईजान ये जो है ना अच्छे कारीगर में जो है ना। देखने में तो शक्ल काफ़ी अच्छी लगी। भाईजान अभी चेयर लेने आया हूँ, कमरों में देखता हूँ चेयर। इस कमरे में ये चेयर पड़ी है, चेयर लेकिन सारी चेयर पड़ी है। 1 मिनट अगले कमरे में चलते हैं। ये चेयर साफ है भाईजान, इसको पकड़ो। चलो। अच्छा
चलो यार अब नीचे से बुलावा आ गया जी, बेंच भी लेके आओ। ये सीढ़ियों में दे रहा है, इसे नीचे करके चलते हैं। ये आ गई है हमारा भाईजान, इसके अंदर ही वाह भट्टी साहब खा रहे हैं। प्लेटें हैं भाई, प्लेटें वाला तो अपना पा यार प्लेट वाला आते हमारे पा है गैप हो यार ये मजेदार लगर खाते हैं इनके फिर मिलते। अब तुम लोग कह रहे हो ऐनक की लगाइए भाई, मेरी साइड में आंखों में आके इसके भाई चश्मा लगा लिया। साथ और मैं बच्चियाँ बाकी सारे भाईजान मुँह छुपाते रखे यार। देख लीजिए जो है ना बाप न सुनाएंगे तुम्हें जो वो चले थे मेरे साथ लोग। तुझे यारों में क्या भाई मिले जिनके दिलों में सफाई मिले। ना ही मिले तुझे सांप तेरे रास्ते में, तुझे जब भी मिले भाई बस दुआ ही मिले। तो ये था आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। माना कि यार थोड़ा छोटा था क्योंकि सारे फ्रेंड्स वगैरह मिले हुए थे तो एंजॉय कर रहे थे हैं, तो इतना टाइम नहीं, और ऊपर से भाईजान व्लॉग बनाना भी यार जो है ना कैमरे में पता नहीं मुझे जो है ना पहले तो हाथ ही नहीं बैठा था फ्रेम में पूरा जो है ना आ ही नहीं रहा था। आपने स्टार्टिंग में देखा होगा कि फ्रेम में मैं नहीं पूरा आया था। तो ये था आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप सबको पसंद आया होगा। तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी अगले व्लॉग में। ओके, अल्लाह हाफिज़।